तो हम लोग आए हैं नेहरू प्लेस, दिल्ली का सबसे खतरनाक मार्केट, जहाँ पे कंप्यूटर लैपटॉप सब बहुत अच्छा मिलता है, इसे बोलते हैं। वही सब हम आज हम लोग आए हैं, तो देखते हैं। अभी हम लोग का असेंबल हो रहा है सामान। मैं ज़रूर बताऊंगा मैं कौन सा शॉप से ले रहा हूँ और कितना का पड़ा, क्या क्या लगाया, ऐसे वीडियो में बने रहिए। और ये है नेहरू प्लेस मेट्रो स्टेशन। नेहरू प्लेस आने के लिए ये है यहाँ का मार्केट। और यही है शॉप जहाँ से मैंने अपना पीसी बनवाया। तो अभी अंदर जाके देखते हैं, पीसी का काम चल रहा है। और ये सामने में खड़े हैं करण भैया, जो मेरे साथ आए हैं। दिन का ये सपना जो कि आज पूरा हुआ और बहुत खुश है। आज का दिन बहुत खुश दिन है हम लोग के लिए, क्योंकि एक सपना था और रोशन मेरे भैया ने
इस चीज़ को लाए हैं जो कि दिखाना चाहूँगा। ये हाथी जैसे दिख रहा है, लाइट जल रहा है। तो ये सिस्टम जो कि लाया गया है, आने वाला कल में हम लोग इसमें बहुत सारे काम करेंगे और आप सबों को पता होगा क्या काम होता है इसमें। तो चलिए, थैंक यू रोशन, और बहुत अच्छा लगा आज का दिन। आप लोग भी हम लोग के लिए प्रे करिए ताकि ये जो हम लोग आए हैं सिस्टम, इसको अच्छा जगह में यूज कर सकें और अच्छा काम कर सकें। धन्यवाद, जय श्री राम। वीडियो में जुड़े रहने के लिए आप सबों को धन्यवाद और एक बार जय जय श्री राम।